तो जनाब मैं देखिए कब्रिस्तान में हूँ मलाड के, और ये देखिए सबसे बड़ा एयर कंडीशन इस कब्रिस्तान की मस्जिद में लगा है। और उसके देखिए ये छोटे छोटे जो है इस यहाँ पे जो रूम है एयर कंडीशन का, ये नमाज जो पढ़ाई जाती है इसके पीछे। और एयर कंडीशन यहाँ दोनों साइड से, ये देखिए यहाँ से और यहाँ से बहुत बड़े बड़े 6-7 फुट लंबे। तो यहाँ से अंदर अंदर दीवारें पूरी खाली है, तो यहाँ से पूरी हवा भेजता है। यहाँ पे कोई एयर कंडीशन नहीं, सिर्फ सामने की तरफ ही एयर कंडीशन है इसके अंदर। अब सोचिए यहाँ से पूरा इतने बड़े बड़े एसी से कूलिंग होती है, क्योंकि ये एरिया भी काफ़ी बड़ा है, तो बहुत ही ज़्यादा कवर हो जाता है माशाल्लाह।